दोस्तों, आप सब ट्रेन से यात्रा तो जरूर करते ही होंगे, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि पटरियों पर ये नुकीले पत्थर क्यों बिछाए जाते हैं? क्या आपने कभी सोचा है कि पटरियों पर इन पत्थरों आखिर क्या काम होता है? जानने से पहले अगर आप इस चैनल पर नहीं हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, पटरिया पर पत्थर बिछाए जाने के कई कारण होते हैं। नंबर 1, दोस्तों, पटरियों पर पत्थर इसलिए बिछाए जाते हैं क्योंकि जब ट्रेन स्पीड से चलती है तो कंपन यानी वाइब्रेट पैदा होती है और इस कारण पटरियों के फैलने की संभावना बढ़ जाती है और पटरियों को फैलने से बचाने के लिए ट्रैक पर पत्थर बिछाए जाते हैं। नंबर 2, ट्रैक पर अगर पत्थर नहीं बिछाए जाएंगे, ट्रैक पर घास और पेड़ पौधों उगाएंगे, जिससे ट्रेन को ट्रैक पर दौड़ने पर कई दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। इस वजह से भी पटरी पर पत्थर होते हैं। नंबर 3, पटरी पर पत्थर बिछाने का एक उद्देश्य यह भी होता है पटरियों में जल भराव की समस्या न हो। जब बरसात का पानी ट्रैक पर गिरता है तो वो इन पत्थरों से होते हुए जमीन पर चला जाता है। इससे पटरियों के बीच में पानी भरने की समस्या नहीं होती है। इसी कारण से पटरी के ऊपर पत्थर बिछाए जाते हैं।